किसी के छोड़ जाने पे अफसोस मत कर मेरा भाई, तू करियर पर फोकस कर। जिस दिन तू कामयाब हो गया ना, देखना तेरी बंदी तो क्या ऐसी 36 भी बोलेंगी। तुझको ही दूल्हा बनाऊंगी, तुझसे ही शादी रचाऊंगी, वरना कमाई मर जाऊंगी। किसी के छोड़ जाने पे अफसोस मत कर मेरा भाई,